तो फ्रेंड राहुल ई रिक्शा में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं इस गाड़ी का हमने डिस्पेंसर खोला हुआ है। तो इसमें दिक्कत क्या था कि पहले हमने सोचा कि इसका एक एक्सल सिर्फ फ्री है। देखिए ये जो है ये कटा हुआ है, इस तरीके से है ना, कटा हुआ। और इधर कुछ हिस्सा है लेकिन पूरा ये कटा हुआ है। और इसका जो है ये देखिए, ये मेन पिनियन हुआ बीच वाला, ये हुआ। इधर से देखिए ये घाट सब सही है। और इधर से आप अगर देखिएगा तो ये देखिए कुछ जो है घाट कटा हुआ है और कुछ है भी। तो इसी कारण से हम इसमें जो है ये देखिए HRS का न्यू गरारी देखिए लगाने वाले हैं। ये देखिए है ना, ये न्यू गरारी इसमें लगाएंगे, इंस्टॉल करेंगे। और ये हमारा देखिए मंदिर है, तो इसे पेट्रोल से भी साफ़ करेंगे और उसके बाद आपको दिखाते हैं। और ये देखिए ये हमारा एक्सल हुआ जो न्यू वाला लगाए हैं, इसमें देखिए किस तरीके से घाट है। और ये दोनों देखिए, दोनों को एक साथ करके आपको दिखाते हैं। देखिए दोनों को, है ना, अंतर साफ नज़र आ रहा है ना। तो इसे अभी पेट्रोल से हम साफ़ करके मंदिर को आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा मंदिर रेडी हो चुका है। इसमें बोन टाइट सिर्फ मारेंगे चारों तरफ। ये देखिए ये पुराना वाला है और इसमें चारों पट्टी न्यू बोन टाइट मारेंगे, उसके बाद फिटिंग करके आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं इसका मंदिर कस दिए हैं, मोटर भी कस दिए हैं। आप दोनों तरफ इसका कस के उसके बाद फिटिंग करके आपको चला के भी दिखाते हैं। तो देख सकते हैं हमारा गाड़ी रेडी हो चुका है। तो मिलते हैं अन्य वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।